बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, होंडा एटलस के जेन्युइन पार्ट्स की वीडियो लेकर मैं हूं खुरम निसार हसन ऑटो से। ये फ्रंट शॉक है होंडा सिटी 70 के, बड़ी अच्छी क्वालिटी के हैं। क्वालिटी देखिए कैसी शानदार है और ये जेन्युइन शॉक है होंडा सिटी 70 के। ये मिलेंगे आपको सिर्फ 8,800 रुपए। बैक शॉक है होंडा सिटी 70 के, ये भी जेन्युइन बैक शॉक है होंडा सिटी 70 के। बैक शॉक मिलेंगे आपको सिर्फ 7,000। लॉक किट है, इसमें आपको टैंकी ढक्कन, इग्निशन स्विच, साइड लॉक और ये टापे का लॉक मिलता है। बड़ी अच्छी क्वालिटी में ये 4 पीस किट है। ये मिलेगी आपको 2900 रुपए की 70। देखें ये होंडा सिटी 70 की जेन्युइन रेस ग्रिप जिसको कहते हैं, इसमें रेस मोड चलती है। बहुत अच्छी क्वालिटी की है, होंडा की जेन्युइन है। ये मिलेगी आपको 230 रुपए का जेन्युइन है। पर पीस के हिसाब से क्वालिटी देखे कैसी अच्छी है। और ये होंडा 70 की और 15 की भी आपको इसी तरह की मिलेगी, वो मिलेगी आपको 280 रुपए की। ये ब्रेक राड है, न्यू मॉडल का होंडा सिटी 70 का, बड़ी अच्छी क्वालिटी का। क्वालिटी आप देखें होंडा सिटी 70 का जेन्युइन है ब्रेक राड। ये मिलेगा आपको 200 रुपए का। क्वालिटी आप देखें बड़ी अच्छी क्वालिटी का ब्रेक राड है, 200 रुपए का मिलेगा। इसके अलावा ये देखिए ये ब्रेकेबल है होंडा सिटी 70 की, ओल्ड मॉडल की है, बड़ी अच्छी क्वालिटी की है। इसका 450 ओरिजिनल रेट है, लेकिन ये आपको मिलेगी सिर्फ 300 रुपए की। 15 की जेन्युइन किक है, बड़ी अच्छी क्वालिटी की है। कोड मेंशन है इसके ऊपर, बेहतरीन क्वालिटी की किक है और होंडा एटलस की पैकिंग में पैक है। ये होंडा 15 की किक मिलेगी आपको सिर्फ 1350। बैक हब है होंडा एटलस की जेन्युइन है, बेहतरीन क्वालिटी की है। इसमें बैरिंग भी लगे हुए हैं और ड्रम रबड़ भी लगे हुए हैं। मुकम्मल हब है होंडा सिटी 70। बैक हब है, ये ओल्ड मॉडल में है। ये मिलेगी आपको सिर्फ 2200 रुपए की और इसमें आपको न्यू मॉडल की यूरो 2 बैक हब मिलेगी सिर्फ 2800 रुपए। ये देखें ये फिल्टर है होंडा सिटी 70 का, ओल्ड मॉडल का फिल्टर है, बड़ी अच्छी क्वालिटी का है। ये जाली के बगैर होता है। इस पेपर देखें कोरियन पेपर है और बहुत अच्छी क्वालिटी में ये फिल्टर बना हुआ है। पेट्रोल एवरेज भी अच्छी हो जाती है। बेहतरीन क्वालिटी का ये फिल्टर है। ये मिलेगा आपको सिर्फ 130 रुपए का। ये देखें ये होंडा एटलस के जेन्युइन ड्रम रबड़ है, बेहतरीन क्वालिटी का है। 4 पीस का सेट होता है। AHL4 की स्टैंप है इसके ऊपर लगी हुई। बेहतरीन क्वालिटी के ड्रम रबड़ है, होंडा 70 के जेन्युइन ड्रम रबड़ है। ये मिलेंगे आपको सिर्फ 300 रुपए का मुकम्मल सेट। एटलस में CD 70 की मुकम्मल जैन किट है। इसमें देखिए सलेंसर वाशर है, उसके मुकम्मल रिंग है, हेड का जैन है, मुकम्मल जैन किट है होंडा CD 70 की ओरिजिनल जेन्युइन। ये मिलेगी आपको सिर्फ 650 रुपए। पिस्टन किट है होंडा CD 70 और 15 की जेन्युइन होंडा एटलस की है। 70 की पिस्टन किट होंडा एटलस की मिलेगी आपको सिर्फ 1250 रुपए की और 15 की होंडा एटलस की जेन्युइन किट मिलेगी आपको सिर्फ 1450 रुपए की। एटलस की मुकम्मल मैग्नेट किट है, इसमें मैग्नेट होता है, मैग्नेट की प्लेट है, फिर मैग्नेट है, इसमें मुकम्मल कॉइल गुच्छा भी लगा हुआ है, बेहतरीन क्वालिटी का। और ये प्योर कॉपर में होता है, अच्छी क्वालिटी का। ये देखें ये प्योर कॉपर में कॉइल गुच्छा है, मैग्नेट है, बेहतरीन क्वालिटी का। मैग्नेट की क्वालिटी बड़ी बेहतरीन है, कॉइल गुच्छे भी क्वालिटी प्योर कॉपर में। 4850 रुपए की किट मिलेगी। वायरिंग देखे होंडा CD 70 की, बेहतरीन क्वालिटी की होंडा की जेन्युइन है, क्वालिटी बड़ी बेहतरीन है। इसके प्लग देखें जेन्युइन बेहतरीन क्वालिटी की और मोटी तारें लगी हुई है, इसको अच्छी क्वालिटी की है। होंडा CD 70 की वायरिंग है, बेहतरीन क्वालिटी की। ये मिलेगी आपको सिर्फ 2850 रुपए की। ऑयल पंप वाला टापा भी कहते हैं, बेहतरीन क्वालिटी का। बैरंग लगा हुआ है, होंडा एटलस की स्टैंप लगी हुई है, सेंटर पल्ला होता है, बेहतरीन क्वालिटी का होंडा CD 70 का। ये मिलेगा आपको 4350। ये मैग्नेट टापा है होंडा CG 15 का, जेन्युइन होंडा का। कलर भी देखें बड़ा बेहतरीन है और अंदर से भी ये ब्रांड न्यू है। मैग्नेट टापा होंडा 15 ये मिलेगा आपको सिर्फ 2300 रुपए का। होंडा एटलस में CD 70 की किट है, बड़ी अच्छी क्वालिटी की है, होंडा की जेन्युइन है। ये मिलेगी आपको सिर्फ 2650 रुपए की। फ्रंट गरारी चेन और बड़ी गरारी होंडा एटलस की जेन्युइन है। ये हब देखें होंडा 15 की है, इसमें देखे बैरिंग लगे हुए हैं, सील लगी हुई है, ड्रम बुश लगे हुए हैं, मुकम्मल हब है, तैयार। मिलेगी आपको सिर्फ 3900 रुपए की होंडा एटलस की जेन्युइन। होंडा एटलस में 125 और 70 की कॉनराड है, ये KY की स्टैंप लगी हुई है। कॉनराड की क्वालिटी बड़ी बेहतरीन है। ये कॉनराड की पिन है, बेहतरीन क्वालिटी का। ये कॉनराड KY की स्टैंप के साथ होंडा CG 15 का है। ये मुकम्मल किट मिलेगी आपको 3300 रुपए की, 3300 रुपए की। और ये देखें GF6 की स्टैंप लगी हुई है, होंडा सिटी 70 का कॉनराड है। ये 2012 मॉडल, ओल्ड मॉडल में सब में लगेगा। GF6 की स्टैंप लगी हुई है और कॉनराड की पिन भी मौजूद है। 1550 रुपए का मिलेगा। यूरो 2 में मिलेगा आपको मुकम्मल किट 2000 रुपए की। टोकर सेट देखें होंडा 15 के, ये जोड़ी मिलेगी आपको सिर्फ 980 रुपए की जेन्युइन। केम शाफ्ट है न्यू मॉडल की होंडा सिटी 70 यूरो 2 की, एक साइड पे छोटा और एक साइड पे बड़ा बैरिंग होता है, बड़ी अच्छी क्वालिटी की। ये मुकम्मल केम शाफ्ट है, ये मिलेगी आपको 2650। ये होंडा सिटी 70 का टेपर्ड कवर है, बड़ी अच्छी क्वालिटी का। फिनिशिंग भी बड़ी बेहतरीन है इसकी। सिंगल पीस की पैकिंग में मिलता है, 120 रुपए का पीस है। ये रिंग आपको एक्स्ट्रा से मिलता है 20 रुपए का, ये भी पर पीस है। 140 रुपए का पर पीस के हिसाब से ये टेपर्ड कवर मिलेगा। ड्रम बुश है होंडा CG 15 के, 4 पीस का सेट होता है। होंडा
एटलस का जेन्युइन है, बेहतरीन क्वालिटी का ये ड्रम पुश का सेट मिलेगा आपको सिर्फ 450 रुपए का। मैग्नेट चला किट है, होंडा एटलस की जेन्युइन है, ये भी बेहतरीन क्वालिटी की है, 280 रुपए का सेट मिलेगा। ये मुकम्मल हेड सिलेंडर किट है होंडा सिटी 70 की। इसमें सबसे पहले जैन है, फिर इसमें सिलेंडर किट है मुकम्मल, पिस्टन है, पिस्टन की पिन है, रिंग पिस्टन है। ये देखे सिलेंडर देखे कैसा अच्छी और फाइन क्वालिटी का बना हुआ है, 72 सेंटीमीटर का होता है 70 में। ये पिस्टन है, पिस्टन भी बड़ी अच्छी और फाइन क्वालिटी का है, इसके ऊपर स्टैम्प लगी हुई है। इसमें पिस्टन पिन होती है, पिस्टन पिन का लॉक होता है, रिंग होते हैं। ये मुकम्मल सिलेंडर किट मिलेगी आपको 37 रुपए की। ये देखें ये 78 सेंटीमीटर में सिलेंडर है, चाइना की जितनी बाइक है उसमें ये 78 सेंटीमीटर का सिलेंडर लगता है। ये खाली सिलेंडर है, बेहतरीन क्वालिटी का। सिलेंडर की क्वालिटी देखें, बड़ी अच्छी क्वालिटी में ये सिलेंडर बना हुआ है। 70 चाइना बाइक 2650 रुपए का। ये होंडा एटलस में CD70 का मीटर है, मीटर क्वालिटी बड़ी फाइन है, AHL की स्टैंप लगी हुई है, मीटर लीड लगी हुई है, बेहतरीन क्वालिटी का मीटर है, लोहे का स्टड है और न्यू मशीनरी के साथ ये मीटर आता है। और ये मीटर मिलेगा आपको होंडा CD70 का सिर्फ 1950 रुपए। सिलेंडर देखिए 124 सेंटीमीटर में है, इसमें पिस्टन भी है, बेहतरीन क्वालिटी की सिलेंडर किट है होंडा CG15 की। AHL की स्टैंप लगी हुई है, सिलेंडर देखे कितना फाइन है। और ये देखिए पिस्टन है, KYH की स्टैंप है, बेहतरीन क्वालिटी का पिस्टन है। ये रिंग देखे इसके ऊपर एटलस की स्टैंप है होंडा CG15 की। पिस्टन पिन और पिस्टन पिन का लोग है, ये जैन है होंडा 15 का। मुकम्मल सिलेंडर किट मिलेगी आपको 4150। टाइमिंग चेन गोट सेट है होंडा CD70 का। ये गोटे देखे कैसी अच्छी और फाइन क्वालिटी की बनी हुई है। और ये टाइमिंग चेन है होंडा CD70 मुकम्मल टाइमिंग चेन गोट सेट मिलेगा आपको 750 रुपए। होंडा एटलस का जेन्युइन फिल्टर है, बेहतरीन क्वालिटी का, यूरो 2 में जो लगता है जाली वाला फिल्टर है होंडा एटलस का। होंडा एटलस की स्टैंप लगी हुई है, यूरो 2 की बाइक, न्यू बाइक में यही लगता है। पेपर भी इसका कोरियन है और बहुत अच्छी क्वालिटी में है। ये जाली वाला फिल्टर आपको सिर्फ मिलेगा 160 रुपए का होंडा एटलस का। होंडा एटलस का मेन स्टैंड स्प्रिंग है, इसकी क्वालिटी देखे बड़ी अच्छी क्वालिटी का, फिनिशिंग भी बड़ी बेहतरीन है इसकी। और भारी वाला मेन स्टैंड स्प्रिंग है, ये मिलेगा आपको सिर्फ 70 रुपए का। पौना लीटर में न्यू पैकिंग आ गई है, 670 रुपए इसका रेट है, बहुत अच्छी क्वालिटी का। ये पौना लीटर का इंजन वाला है, 670 रुपए का मिलेगा। हेडलाइट देखिए, हेडलाइट बीम है मुकम्मल बेहतरीन क्वालिटी की, स्टैनले का शीशा लगा हुआ है। लेंस देखे इसके ऊपर होंडा का लेंस है, बड़ी अच्छी क्वालिटी का। इसमें जो हेडलाइट होल्डर लगा हुआ है उसकी तारें देखे कितनी भारी है, बहुत अच्छी क्वालिटी की है। शीशा भी बड़ा मोटा और अच्छा और क्लियर व्यू देने वाला है। और इसमें ये देखिए ये जो कड़ा है ये भी बड़ी अच्छी क्वालिटी का है। ये होंडा एटलस की हेडलाइट बीम है, ये 70 और 15 दोनों बाइकों में लग जाती है। स्टैनले के शीशे के साथ ये मिलेगी आपको सिर्फ 1550 रुपए। बैक लाइट है होंडा CD70 की, बड़ी अच्छी क्वालिटी में और जेन्युइन बैक लाइट है होंडा CD70 की। जेन्युइन बैक लाइट मिलेगी आपको 550। CD100 की सीट है, बड़ी अच्छी क्वालिटी की है, इसकी बनावट बड़ी मुख्तलिफ होती है, बेहतरीन क्वालिटी की है। प्लास्टिक का पतरा है, AHL की स्टैंप लगी हुई है, बहुत अच्छी क्वालिटी की है। फोम भी बड़ा नरम है और प्लास्टिक पतरे वाली है, बेहतरीन क्वालिटी की ये सीट है। ये सीट मिलेगी आपको CD100 की 3500 रुपए। राइडर की सिलेंडर किट देखें, इसमें सबसे पहले सिलेंडर जैन है, फिर इसमें आपको रिंग मिलेंगे, ये पिस्टन की पिन मिलेगी, ये सिलेंडर है। सिलेंडर जैन देखें होंडा एटलस की पैकिंग में और फाइन क्वालिटी में, पिस्टन की पिन भी लादा से पैक है और इसके लोग भी लादा से पैक है। ये देखें ये KCC की स्टैंप लगी हुई है पिस्टन के ऊपर, पिस्टन भी बड़ा फाइन क्वालिटी का। ये राइडर CD100 का पिस्टन किट है, कॉमल सिलेंडर किट है। पिस्टन की क्वालिटी देखिए कैसी फाइन क्वालिटी का। और ये सिलेंडर है राइडर का, बेहतरीन क्वालिटी में बना हुआ है। ये 97 सेंटीमीटर में सिलेंडर होता है, बेहतरीन क्वालिटी की ये सिलेंडर किट है। होंडा राइडर की मुकम्मल सिलेंडर किट मिलेगी आपको 3200 रुपए की। ये देखिए राइडर का सिलेंसर है, सिलेंसर भी बड़ी अच्छी क्वालिटी का होंडा का जेन्युइन है। राइडर को दोस्तों CD100 भी कहते हैं, AHL की स्टैंप लगी हुई है। CD100 का ये सिलेंसर मिलेगा आपको सिर्फ 6750 रुपए का। ये देखें ये मीटर है राइडर का, ये भी बेहतरीन क्वालिटी का। मीटर की क्वालिटी बड़ी बेहतरीन है, नीचे से भी मीटर फाइन है। ये मीटर मिलेगा आपको सिर्फ 4200 रुपए। राइडर का मेन स्टैंड है, इसको CD100 भी कहते हैं दोस्तों। राइडर को मेन स्टैंड की क्वालिटी देखे, पाउडर कोटिंग हुआ, बेहतरीन क्वालिटी का मेन स्टैंड है, फुल भारे वाला है। ये राइडर का मेन स्टैंड मिलेगा आपको सिर्फ 1550 रुपए का। CD100 का फ्रंट मडगार्ड रेड और ब्लैक कलर दोनों में मिल जाएगा 1600 रुपए का।